Today I have to start exercise 13.2, question number 1. In question number 1, a solid is in the shape of a cone standing on a hemisphere with both their radii being equal to 1 centimeter and the height of the cone is equal to its radius. Find the volume of the solid in terms of pi. Here, it is given that a solid is in the shape of cone standing on a hemisphere. A solid is in the shape of cone. A solid जो है एक cone के shape में है, standing on a hemisphere. Hemisphere के ऊपर standing है. ये देखिए इस तरह से, this type of figure. A solid is in the shape of cone standing on a hemisphere. Suppose that this is a hemisphere and this is cone. This cone is standing on hemisphere and both the radii being equal, the radius of hemisphere and cone are equal and equal to 1 centimeter. It is given that radius is equal to 1 centimeter and height of the cone is equal to the radius. It is also given that height of the cone, that means h of cone, is also equal to radius, that means 1 centimeter. Height of cone is also 1 centimeter. Then you have to find the volume of solid in terms of pi. Now we have to find the volume of this solid. The volume of solid is equal to volume of hemisphere plus volume of cone. देखिए यहाँ पे दोनों को के volume को हम plus कर देंगे. Simply volume के केस में कोई doubt नहीं होना चाहिए. Only we have to add both the volumes here. Volume of sphere, hemisphere, this is in the form of hemisphere and this is in cone. So volume of solid that is equal to volume of hemisphere plus volume of cone. Now all of you know the formula of volume of hemisphere, that is 2/3 πr³, and volume of cone is 1/3 πr² h. Now you have to take πr² common, πr²/3, take common here, then 2r plus h. Okay, yahan pe 2r plus h left out, so pi into, here r is given, r is equal to 1 centimeter, so r square, that means 1 into 1/3. That is 2 into r, 1 plus height of the cone is also 1 centimeter. That is equal to π/3 into 2 plus 1. That is 3. 3 cancel out. It comes out pi. Because in question said that find the volume of solid in terms of pi. So we have not write the value of pi, only in terms of pi. So π cm³. Because unit of volume is cubic unit. It is your answer. Volume of solid comes out π cm³. Now let us see question number 2. In question number 2, Rachel, an engineering student, was asked to make a model shaped like a cylinder with two cones attached at its two ends by using their aluminium sheet. The diameter of the model is 3 cm and its length is 12 cm. If each cone has height of 2 cm, find the volume of air contained in the model that Rachel made. See, Rachel has made a model like this. It is in the shape of cylinder and on the both end there is cone. On the both end, see, cone type mein idhar bhi hai. Or either way, this is the model of Rachel and it is given that the diameter of the model is 3 cm. Diameter of the model is given, diameter is equal to 3 cm and length is 12 cm. Entire length of the model is given, that is 12 cm, entire length 12 cm. And if each cone has height 2 cm, height of the each cone is given, it is 2 cm. Here also it is 2 cm. Now you have to find out
एयर कंटेंट इन द मॉडल, इस मॉडल में कितना एयर है, ये जो मॉडल बना इसमें एयर कितना है, तो इसके लिए आप क्या करेंगे, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर प्लस वॉल्यूम ऑफ कोन प्लस वॉल्यूम ऑफ कोन या वॉल्यूम ऑफ टू कोन्स। तो फॉर फाइंडिंग द वॉल्यूम ऑफ एयर कंटेंट इन द मॉडल दैट इज इक्वल टू वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर प्लस वॉल्यूम ऑफ टू कोन्स। हियर रेडियस इज गिवन, रेडियस इज इक्वल टू 3/2 सेंटीमीटर बिकॉज डायमीटर इज 3 सेंटीमीटर, सो रेडियस इज इक्वल टू 3/2 सेंटीमीटर। एंड हाइट ऑफ कोन इज गिवन 2 सेंटीमीटर। नाउ यू हैव टू फाइंड आउट हाइट ऑफ सिलेंडर। हाइट ऑफ सिलेंडर इंटायर लेंथ ऑफ द मॉडल इज गिवन 12 सेंटीमीटर। नाउ वी हैव टू फाइंड आउट हाइट ऑफ सिलेंडर दैट इज इक्वल टू, हाइट ऑफ सिलेंडर इज इक्वल टू 12 माइनस 2 प्लस 2, ये दोनों 2 को माइनस कर देंगे, देखिए इसका हाइट कोन का, इधर का कोन का हाइट, दोनों माइनस करेंगे, दैट कम्स आउट 12 माइनस 4 दैट इज 8 सेंटीमीटर। सो हाइट ऑफ द सिलेंडर कम्स आउट 8 सेंटीमीटर। नाउ वी हैव टू फाइंड आउट वॉल्यूम ऑफ एयर कंटेन इन इट, वॉल्यूम ऑफ एयर दैट इज इक्वल टू वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर, दैट इज वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर प्लस 2 इंटू वॉल्यूम ऑफ कोन, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर प्लस 2 इंटू वॉल्यूम ऑफ कोन, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर दैट इज फॉर्मूला पाई आर स्क्वायर एच प्लस 2 इंटू वॉल्यूम ऑफ कोन 1/3 पाई आर स्क्वायर एच। हियर एच इज डिफरेंट बिकॉज हाइट ऑफ सिलेंडर इज 8 सेंटीमीटर एंड हाइट ऑफ कोन इज 2 सेंटीमीटर, सो वी डिनोट इट डिफरेंट। वॉल्यूम ऑफ हाइट ऑफ सिलेंडर रिप्रेजेंटेड बाय कैपिटल एच एंड हाइट ऑफ कोन इज रिप्रेजेंटेड बाय स्मॉल एच। नाउ वी टेक पाई आर स्क्वायर कॉमन, देन एच प्लस 2/3 एच लेफ्ट आउट। नाउ पुटिंग द वैल्यूज ऑफ पाई एंड रेडियस आर pi is equal to 22/7 and r is equal to 3/2 into 3/2. Height of h, h is stand for height of cylinder, height of cylinder comes out 8, 8 plus 2/3 into height of cone is also 2. That is, you get 2 say isko cancel kiye, 2 11 ja, 11 3 ja 33, 3 ja 99 by 14 into, yahan pe LCM le liye 3, 8 3 ja 24 plus 4. 28, that is 99/14 into 28/3, सिंप्लीफाई करते हैं, 14 2 जा 28, 3 33 जा 99, तो 33 into 2 दैट कम्स आउट 66, तो 66 सेंटीमीटर क्यूब। दिस इज वॉल्यूम ऑफ एयर कंटेन इन रचेल मॉडल। नाउ इट इज योर आंसर। नाउ लेट अस सी क्वेश्चन नंबर 3। इन क्वेश्चन नंबर 3 a gulab jamun contains sugar syrup up to about 30% of its volume. Find approximately how much syrup would be the found in 45 gulab jamun, each shaped like a cylinder with two hemispherical end with length 5 cm and diameter 2.8 cm. Here it is given that a gulab jamun in the form of cylinder surmounted by टू हेमीस्फेयर ऑन बोथ एंड, देखिए इस तरह से दोनों एंड में हेमीस्फेयर टाइप का बना हुआ है, ये हमारा गुलाब जामुन है एंड इंटायर लेंथ ऑफ द गुलाब जामुन इज गिवन दैट इज 5 सेंटीमीटर, इट इज लेंथ ऑफ गुलाब जामुन एंड डायमीटर इज ऑल्सो गिवन, डायमीटर इज 2.8 सेंटीमीटर, सो रेडियस इज इक्वल टू 1.4 सेंटीमीटर, इट्स रेडियस। नाउ हियर इट इज ऑल्सो 1.4 because it is radius for the cylinder, here also it is in the equal to 1.4 centimeter, it is also the radius. So height of the cylinder, pehle height of the cylinder that is equal to 5 minus 1.4 minus 1.4. So first you have to find out height of cylinder, height of cylindrical portion that is equal to 5 minus 1.4 plus 1.4. दोनों 1.4 को ऐड करके माइनस कर दें, दैट इज 5 minus 2.8, दैट कम्स आउट 2.2 सेंटीमीटर, इट इज हाइट ऑफ सिलेंड्रिकल पार्ट। नाउ वॉल्यूम ऑफ वन गुलाब जामुन, पहले हम एक गुलाब जामुन का वॉल्यूम निकाल लें, वॉल्यूम ऑफ वन गुलाब जामुन दैट इज इक्वल टू, देखिए गुलाब जामुन जो है इस फॉर्म का है, सिलेंडर और दो हेमिस्फेयर हैं, तो वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर प्लस
टू इंटू वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फेयर, दो हेमिस्फेयर है तो वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फेयर, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर दैट इज पाई आर स्क्वायर एच, एंड टू इंटू वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फेयर ऑल ऑफ यू नो 2/3 पाई आर क्यूब। अब वैल्यू बैठा देते हैं, देखिए पाई आर स्क्वायर कॉमन ले सकते हैं क्योंकि दोनों में रेडियस सेम है, यहाँ बचा एच प्लस 4/3 आर। नाउ पुटिंग द वैल्यू दैट इज 22/7 इंटू रेडियस इज 1.4, 1.4 इंटू 1.4 एच कैपिटल एच ए हाइट ऑफ द सिलेंडर दैट इज 2.2 प्लस 4/3 इंटू 1.4। सिंप्लीफाई करते हैं, देखिए 7 × 2 = 0.2, 4.4 मल्टीप्लाइड बाई 1.4, टेक हियर 3 LCM, 2 × 2.2 दैट इज 3 × 2.2 6.6 प्लस 14 × 4 = 56 5.6 दैट कम्स आउट 4.4 इंटू 1.4 इंटू 6 + 6 = 12 12.2/3। दिस इज वॉल्यूम ऑफ वन गुलाब जामुन, वॉल्यूम ऑफ वन गुलाब जामुन दैट इज 4.4 इंटू 1.4 इंटू 12.2/3 सेंटीमीटर क्यूब। नाउ वी हैव टू फाइंड आउट वॉल्यूम ऑफ 45 गुलाब जामुन, वॉल्यूम ऑफ 45 गुलाब जामुन दैट इज 45 से मल्टीप्लाई कर देंगे 4.4 इंटू 1.4 इंटू 12.2/3 मल्टीप्लाइड बाई 45, 45 से मल्टीप्लाई किए तो 3 से कैंसिल हुआ 15 टाइम्स। अब इसको मल्टीप्लाई कर लें, देखिए 15 × 4 = 60 इट्स कम्स आउट 66.0 मल्टीप्लाइड बाय 1.4 इंटू 12.2, इट इज वॉल्यूम ऑफ 45 गुलाब जामुन। नाउ वी हैव टू फाइंड आउट वॉल्यूम ऑफ सुगर सिरप, वॉल्यूम ऑफ सुगर सिरप दैट इज 30% ऑफ द वॉल्यूम, 30% तो 30/100 इंटू 66 इंटू 1.4 इंटू 12.2 सेंटीमीटर क्यूब। 0 0 कैंसिल आउट, 2 चाहे तो 5 से या सीधे मल्टीप्लाई करके 10 से डिवाइड कर दे, डेसिमल लगा दे तो 3 से मल्टीप्लाई किए तो 3 × 6 = 18, 3 × 6 = 18 और 119 इंटू 1.4 इंटू 12.2 सेंटीमीटर क्यूब बाई 10 दैट कम्स आउट। अब इसको मल्टीप्लाई कर ले, आंसर आ जाएगा 198 मल्टीप्लाइड बाई 1.4 मल्टीप्लाई कर लेंगे तो ये हो गया आपका 277.2 इंटू 12.2, अब कर देते हैं 277.2 इंटू 12.2, 2 × 2 = 4, 2 × 7 = 14, 2 × 7 = 14 और 115, 2 × 2 = 4 और 15, फिर 4 4 5 5 अगेन 1 से करेंगे 2 7 7 2, अब ऐड किए तो 4 8 8, तो 3381.84/10 दैट मीन्स दैट कम्स आउट 338.184 सेंटीमीटर क्यूब। दिस इज वॉल्यूम ऑफ सुगर सिरप और यू कैन से दैट इट इज अप्रोक्सीमेटली 338 सेंटीमीटर क्यूब, वॉल्यूम ऑफ सुगर सिरप इज 338।